दोस्तों ये है एक बेहतरीन वीडियो एडिटिंग का पीसी, बिल्कुल लेटेस्ट जनरेशन में 14 जनरेशन। और ये मशीन बनी हुई है 14700K प्रोसेसर के साथ, Z790 मदरबोर्ड लगा करके 650 वाट सप्लाई और रैम 32GB DDR5। चलिए नज़दीक आकर के इस मशीन को आप देख सकते हैं। मशीन काफ़ी शानदार, काफ़ी ज़बरदस्त है और मशीन की जो अंदर की लुक है काफ़ी शानदार, बिल्कुल साफ़ सुथरा वायरिंग करके मैंने इस मशीन को बनाया हुआ है। ये मशीन बनी है भाई साहब के लिए और ये है तपेश जी। हम इनका स्वागत करेंगे अपने चैनल पे। और ये आए हुए हैं राजस्थान से। दोस्तों अगर आप भी इस तरीके का पीसी बनवा करके घर बैठे मंगवाना चाहते हैं पार्सल से, तो आप ऑर्डर दे सकते हैं। नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा। और अगर आप चाहते हैं यहाँ आकर के लेकर के जाना सामने बनवा करके, तो आपका वेलकम है। नमस्कार।